Okay. Now, student, let's take practice set 12.1. In that, first question number 1. So, first of all, read the question, student. Student, question आपको समझ में आना जरूरी है. What is given in the question? Each equation is followed by the values of the variable. एक हर equation की कुछ उसके आगे क्या दी है? Variable की value. Means solution already दिया है. मतलब value दी है. उस value को हमको क्या करना है student? Decide whether these values are the solution of that equation. हमें उन different different values को check करना है कि इसमें से which is the solution और which is not. के उस वेरिएबल के जो वैल्यूज हैं उसमें से करेक्ट वैल्यू कौन सी है, मींस विच इज द सॉल्यूशन एंड विच इज नॉट, हमें डिसाइड करना है. तो कैसे डिसाइड करेंगे, मैंने आपको बताया था कि हम कैसे डिसाइड करते हैं कि इक्वेशन की जो वेरिएबल की वैल्यू है वो सॉल्यूशन है या नहीं. कैसे डिसाइड करेंगे? यस, आफ्टर पुटिंग, आफ्टर सब्स्टिट्यूटिंग द वैल्यू ऑफ वेरिएबल, इफ इट सेटिस्फाइड, सेटिस्फाइड मीन्स LHS equal to RHS. Then we say that it is the solution of the given equation. अगर वो value equation को satisfy करती है, satisfy करना means substituting करने पर LHS equal to RHS. तब हम decide करेंगे कि ये, तब हम कह पाएंगे कि this is the value or solution of the equation. Is that clear, student? And always remember, linear equation into one variable which has only one solution. So see, in the question you have given three different values. Ek equation ke variable, suppose in the first equation variable is x. X ke three different values hain. So hame pata hai ki one of the value is variable. Koi ek value variable ki solution hogi. Other remaining two are not. So hame decide karna hoga. चेक करना होगा कि विच वन इज द सॉल्यूशन. सब चेक करेंगे, वन बाय वन ऑल पुट करेंगे. नाउ क्वेश्चन नंबर 1. व्हाट इज द क्वेश्चन? इन ईच इक्वेशन फॉलोड बाय वैल्यूज ऑफ वेरिएबल, डिसाइड वेदर दिस वैल्यू इज सॉल्यूशन और नॉट. इन दैट सी नंबर 1. व्हाट इज द इक्वेशन? X minus 4 is equals to 3. X minus 4 is equal to 3. And what are the different values of X? X equal to minus 1, 7 and minus 7. These are the three different values. अब हम one by one check करेंगे कि उसमें से solution which one. Okay, student? समझ में आ रहा है? नाउ टेक द फर्स्ट वन. फर्स्ट एक्स इक्वल टू माइनस 1. सब्स्टिट्यूटिंग एक्स इक्वल टू माइनस 1 इन LHS of equation. Equation के LHS में हम put करेंगे. So what is LHS? LHS means left hand side. What is left hand side of the equation? X minus 4 equal. What is X? Substituting क्या करना है? X minus 1. Substituting X equal to minus 1. तो X replace होगा, minus 1 आएगा. माइनस 1 ना माइनस 4. सी स्टूडेंट, बोथ माइनस माइनस, विच ऑपरेशन? सेम साइन रहेगी तो एडिशन होगा. तो 1 प्लस 4 इज 5. और बिगर नंबर की साइन या कॉमन साइन, दोनों में सेम रहा तो माइनस ही आएगा. बट व्हाट इज आरएचएस? आरएचएस में कितना है? 3. इज दैट इक्वल? नो, सिंस LHS is not equal to RHS. Therefore, X equal to minus 1 is not a solution.
Is that clear, student? X equal to 1, not a solution. Now, अब हम क्या करेंगे? Next. Substituting. Next value क्या है, student? X equal to 7. In LHS of equation. Equation को short form. Now, what is LHS again? Same. LHS x minus 4. अब यहाँ पे हमें x क्या substitute करना है? 7. तो 7 minus 4. How much, student? 3. And what is RHS? This is also 3. Since यहाँ पे क्या हो गया? LHS equal हो गया है RHS. Both sides same. LHS 3 आ रहा है और RHS में भी 3 है. Both are equal. Therefore, if it is equal, हमने क्या सब्स्टिट्यूट किया था? X equal to 7 is a solution. Is that clear? Now, next, अब last डालेंगे. See, already हमको solution मिल गया है. तो x equal to minus 7 solution होगा क्या student? मैंने कहा था कोई एक solution होगा. तो हमको मिल गया लेकिन फिर भी हमें check करना है. Okay? Now, substituting, लेकिन वो नहीं आएगा. आपको याद रखना होगा. Substituting, what is remaining value? X equal to minus 7 in LHS of equation. Now, what is LHS? LHS what? X minus 4. What is X? Minus 7. Minus 4. Both are minus. So, addition होगा. 7 plus 4, 11. Common sign, minus. But RHS क्या था, student? RHS is 3. Since LHS is not equal to RHS, therefore x equal to minus 7 is not a solution. Is that clear, all of you student? समझ में आ गया? बहुत simple है. You have given one equation. आपको एक equation is question में दी है and उसके आगे you have given three different value of that variable. उस वेरिएबल की 3 वैल्यूज है और हमें पता है कोई एक वैल्यू क्या होगी, सोल्यूशन होगी. रिमेनिंग 2 नहीं आएंगे लेकिन हमें करना होगा. इधर क्लियर? फर्स्ट हमने माइनस 1 लिया तो क्या करना है, सिर्फ गिवन इक्वेशन में जहां पे x है मैक्सिमम टाइम कहां पे रहता है, LHS में. तो LHS में आपको 1 पुट करना, जो भी वैल्यू है यहाँ पे माइनस 1 सब्स्टिट्यूट करना है. सब्स्टिट्यूट उसके रिप्लेस में वो एक्स को रिप्लेस करेंगे, उसकी वैल्यू माइनस 1 रख देंगे. फिर चेक करेंगे कि जो LHS और दिया हुआ RHS इक्वल आते हैं या नहीं. इक्वल आएंगे तभी सोल्यूशन होगा, नहीं आएंगे नॉट. यहाँ पे नहीं आया, नॉट ए सोल्यूशन. यहाँ पे आ गया, सोल्यूशन. अगेन नॉट. इज दैट क्लियर? नाउ मूव टू सेकेंड. मैक्सिमम सेम ही नंबर रहेंगे. Now let's check second one. What is second? 9m is equals to 81. See, first ho gaya. Second, 9m is equals to 81. And what are the different value of m? M ke different value kya hai? 3, 9 minus 3. 3, 9
माइनस थ्री. इज दैट क्लियर? ना, सबसे पहले हम क्या लेंगे स्टूडेंट, सब्स्टिट्यूटिंग m इक्वल टू व्हाट, थ्री. अगेन इन LHS, व्हाट इज LHS? LHS में क्या है, 9m means 9 multiply by m. मैंने बोला नंबर और वेरिएबल के बीच में क्या साइन होती है, मल्टीप्लीकेशन. मीन्स 9 मल्टीप्लाई बाय व्हाट इज m, 3. 9 थ्री जा 27 LHS, बट RHS कितना है, 81. सिंस LHS नॉट इक्वल टू RHS, इक्वल नहीं आ गया है, देयरफॉर इस रन कैसे लिखेंगे, देयरफॉर m इक्वल टू 3 जो हमने सब कुछ किया था इज नॉट ए सोल्यूशन, ये सोल्यूशन नहीं है. नाउ नेक्स्ट सब्स्टिट्यूटिंग विच वैल्यू, नेक्स्ट वैल्यू क्या है, 9. सब्स्टिट्यूटिंग m इज इक्वल टू 9 इन द LHS ऑफ द इक्वेशन. व्हाट इज LHS, क्या था स्टूडेंट LHS क्या है, इट इज 9m मीन्स 9 मल्टीप्लाई बाय m कितना है, 9. 9 9 इज 81. और RHS भी क्या है स्टूडेंट, यस RHS ऑल्सो 81. देयरफॉर सिन LHS इक्वल हो गया है RHS, दोनों भी 81 81. देयरफॉर व्हाट, यस देयरफॉर m इक्वल टू 9 इज द सोल्यूशन. अब आपको बहुत इजी होगा फर्स्ट टाइम करें. नाउ सेकेंड लास्ट सब्स्टिट्यूटिंग, अब तो आएगा ही नहीं फिर भी हमें करना है क्योंकि ऑलरेडी हमें सोल्यूशन मिल गया है. सब्स्टिट्यूटिंग m इक्वल टू -3 इन LHS ऑफ इक्वेशन, लेफ्ट हैंड साइड ऑफ इक्वेशन. नाउ व्हाट इज लेफ्ट हैंड साइड, लेफ्ट हैंड साइड इज 9m मीन्स 9 मल्टीप्लाई बाय व्हाट इज m, -3. सिंपल 9 थ्री जा 27, यहाँ का प्लस माइनस, प्लस माइनस माइनस, बट RHS में क्या है स्टूडेंट, इट इज 81. सिंस LHS इज नॉट इक्वल टू RHS, इक्वल नहीं आया है, देयरफॉर अगेन सेम नॉट ए सोल्यूशन फर्स्ट वन जैसा. देयरफॉर m इक्वल टू माइनस व्हाट 3 इज नॉट द सोल्यूशन. इज दैट क्लियर ऑफ यू स्टूडेंट, समझ में आ रहा है सबको, बहुत ही सिंपल है. यू हैव गिवन इक्वेशन अगेन थ्री डिफरेंट वैल्यू ऑफ द वेरिएबल और थ्री डिफरेंट वैल्यू दी है वेरिएबल की, वन बाय वन पुट करेंगे LHS में और LHS इक्वल आ गया RHS के, देन इट इज द सोल्यूशन, नहीं आया है नॉट ए सोल्यूशन. इज दैट क्लियर, ओके. नाउ मूव टू सी स्टूडेंट, यू वॉच द वीडियो वन मोर टाइम, आप एक बार देखो देन पॉज इट एंड सॉल्व इट इन यूर नोटबुक बाय यूर सेल्फ, खुद से सॉल्व करो क्योंकि जब तक आप सॉल्व नहीं करोगे आपको आइडिया नहीं आएगा. देखने पे लग रहा है बहुत इजी है, समझ में आ गया, नो स्टूडेंट, सॉल्व करना इज वेरी इंपॉर्टेंट. जब तक नहीं सॉल्व करोगे आगे मूव मत करो क्योंकि सॉल्व करोगे तभी आपको आइडिया पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, ओके. नाउ मूव टू थर्ड वन फॉर राइटिंग, अगर कोई डिफिकल्टी है यू कैन वॉच द वीडियो वन मोर टाइम, ओके. नाउ मूव टू थर्ड वन,
Okay, student. What is third one? A. What is the equation? 2a plus 4 is equals to 0. 2a plus 4 is equals to 0. And what are the different value of a? Because a is variable. So, a ke value kya hai? 2 minus 2, 1. 2 minus 2, 1. Okay? Now, first hum lenge. What student? A equal to 2. Substituting A equal to 2 in the LHS of the equation. What is the LHS? LHS kya hai? 2A plus 4. See, 2 aur A ke beech mein kaun si sign hai student? Number variable multiplication. So, 2 multiply by what is A? 2 plus 4. See, जब भी multiplication और addition होता है, do always multiplication. आप पहले ये 2 और 4 को add करोगे, no student. पहले ये multiplication. फिर उसमें जो answer आएगा, उसका, क्योंकि मैंने बहुत बार multiplication ये एक ही term है, तो पहले इसको solve करेंगे. फिर उसमें add करेंगे plus 4. Means add 4. 2 to the 4. फिर plus 4. कितना होगा? 8. 4 plus 4, 8. लेकिन RHS कितना है? 0. Since LHS not equal to RHS. Therefore, what? A equal to 2 is not a solution. Therefore, A equal to 2 is not the solution. Is that clear, student? Very simple. यहाँ पे सिर्फ 2A, 2 multiply by, तो पहले ये part करेंगे. 2 to the 4, फिर plus 4. Okay? Now, next, क्या substitute करना है? A equal to minus 2. A equal to minus 2. In LHS. What? LHS क्या है आपका? It is given 2A plus 4. So, 2 multiply by A की value, see student, यहाँ पे minus 2 है. So, write in bracket. Then, plus 4. See, again same, multiplication first. 2 to the 4. लेकिन यहाँ पे minus है, यहाँ plus है. Plus, minus, minus. 2 को minus 2 से multiply करेंगे, 2 to the 4 ही होगा. लेकिन 1 को plus है, 1 को minus. Plus, minus, minus 4. Now, again यहाँ का plus 4. क्या होगा student? Plus 4, minus 4? 0. और हमारा RHS भी क्या है? 0. Since, LHS equal हो गया RHS. Therefore, what student? A equal to minus 2 is the solution. Is the solution. Is that clear? Now, last. 1. Substituting A equal to 1 in the LHS. Again, what is LHS? 2A plus 4. 2 multiply by A kitna hai? 1 plus 4. First multiplication 2 1 ga 2. 2 plus 4, 6. But what is RHS? RHS is 0. Since LHS not equal to RHS. तो इससे क्या होगा? Solution होगा या नहीं होगा? Obviously not. Therefore, A equal to 1 is not the solution. Is that clear, student? समझ में आ रहा है आपको? बस solve करो आप. तो भी आपको और clear है गया है. Now, इसका last one. Okay?
Okay, student. Fourth one. 3 minus y is equals to 4. 3 minus y is equals to 4. So, what are the different value of y? Because y is the variable. Minus 1, 1, 2. Minus 1, 1, 2. Same. Substituting 1 by 1. पहले क्या लेंगे हम? Substituting y equal to minus 1 in the LHS. So, what is LHS? 3 minus y. 3 minus. What is y? See, ये तो minus यहाँ का है. Y की value वापस minus y है. Sorry, minus 1 है. तो 2 minus आएंगे. 3 का 3, minus का minus. Y की value है minus 1. So, it become 3 minus minus plus 1. तो 3 plus 1, 4. और RHS भी है 4. Same. LHS equal हो गया RHS. See, first value भी हमें मिल गई है. So, we know remaining 2 नहीं आएंगे. So, what? Answer कैसे लिखेंगे? Therefore, y equal to minus 1 is the solution. If that clear, student? अब ये हम सिर्फ करेंगे क्योंकि हमको पता है आने वाला तो नहीं है. Because already we got the solution. Now substituting y equal to 2. Sorry, 1 है. Plus 1. In LHS. What is LHS? 3 minus y. 3 minus 1 is equals to 2. But what is RHS? RHS is 4. Since LHS not equal to RHS, therefore which value? Y equal to 1 is not the solution. Is that clear, student? समझ में आ रहा है ना? बहुत ही simple है. Now last. Substituting क्या करना है अब? Y equal to 2. Then what is LHS? LHS है 3 minus Y. 3 minus Y is 2. 3 minus 2, 1. But what is RHS? It is 4. Means LHS is not equal to RHS. Therefore, y equal to 2 is not the solution. Is that clear all of you students? समझ में आ गया सबको? बहुत ही simple है. You have given one equation and before that, उसके सामने after, you are given 3 different values of that variable. जो भी equation में variable होगा उसके 3 different values है. हमें decide करना है, हमें check करना है which one is the solution. और आपको जानते हैं कि only one value is the solution. Remaining 2 नहीं आएंगे. लेकिन आपको करना है. Is that clear? अगर आपकी कहीं 2 आ रहे हैं equation, एक ही इसमें 2 solution हो रहे हैं, तो कहीं आपने mistake की है. Because linear equation in one variable has only one solution. एक ही solution हो सकता है. Is that clear, student? समझ में आ गया? Now, अब move to question number 2. In that, see, यहाँ पे तो सिर्फ आपको check करना था. Already उन्होंने value दिया था. अब next question, only question, solve the following equation. Means, आपको value खुद find करनी है. Solution खुद find करना है. Using the equation. जैसे मैंने इसलिए last lecture बताया था. Solved example. Yes. One by one. पहले देखेंगे variable क्या है. उसके according. जो भी उसके आजू-बाजू में terms होंगे. One by one उसको remove करते जाएंगे. By performing multiple operation. बहुत सारे operation करके. Means reverse operation. जो भी रहेगा number वही लेंगे. लेकिन उसका opposite operation करेंगे.
Okay, student, question number 2. In that, first one. Okay, first question. Solve the equation. First question is 17p minus 2 is equals to 17. 49. 17p. See, question. First one. Question 2. In that first one. 17p minus. See, question carefully write करना है. आप question ही wrong copy करोगे तो answer उसके according आपका आएगा. 49. Okay student, this is your equation. आपको question क्या है? Solve. Solve करना means to find the value of the variable. यहाँ पे variable क्या है? P. तो हमें P की value find करनी है. तो आपको सिर्फ P चाहिए. P के लिए connected जो भी terms रहेंगे उसको one by one हम रिमूव करेंगे, वन बाय वन रिमूव करेंगे. तो व्हाट इज द फर्स्ट, यहाँ पे पी के कनेक्टेड क्या है? माइनस टू है, ये हमें रिमूव करना है स्टूडेंट. तो माइनस टू ही लेंगे, लेकिन माइनस का ऑपोजिट ऑपरेशन प्लस मीन्स एडिंग. तो हम फर्स्ट क्या करेंगे? एडिंग टू ऑन बोथ साइड, दोनों साइड टू एड करेंगे. देन व्हाट वी गेट? 17p माइनस टू ऑलरेडी जैसे कि एज इट इज, नाउ देन प्लस टू. सिमिलरली 49 एज इट इज, देन प्लस टू. सो दिस माइनस टू प्लस टू कैंसल. व्हाट इज रिमेनिंग? 17p इज इक्वल्स टू 49, 50, 51. अगेन वी वॉन्ट ओनली पी स्टूडेंट, 17 नहीं चाहिए. और 17 विच ऑपरेशन दोनों में कौन सा है? मल्टीप्लीकेशन. तो इसका अपोजिट डिविजन. तो डिवाइडिंग बाय 17, डिवाइडिंग बाय 17 ऑन बोथ साइड्स. व्हाट वी गेट स्टूडेंट आफ्टर डिवाइडिंग बाय 17? 17 पी अपॉन 17 इज इक्वल्स टू 51 अपॉन 17 बोथ साइड. सी 17 वनजा 17 वनजा 17 वनजा 17 थ्रीजा. आपको 17 का ही टेबल रीड करना होगा क्योंकि 17 प्राइम नंबर है, किसी और के टेबल में नहीं आता है. 17 वनजा 17, 17 टूजा 34, 17 थ्रीजा 51. देयरफॉर व्हाट इज पी? पी इज इक्वल्स टू. So final answer कैसे लिखेंगे? Therefore solution of the equation, जैसे आपको value find करने, therefore p is equals to 3. That much is enough. Is that clear? ये तो बहुत ही simple था क्योंकि first one है. जैसे जैसे आप आगे जाएंगे थोड़ा थोड़ा step ज्यादा होगी. Now move to second one. What is second? टू एम प्लस सेवन इज इक्वल्स टू 9. अगेन इट इज वेरी सिंपल. टू एम प्लस सेवन इज इक्वल्स टू 9. करेक्ट है स्टूडेंट? टू एम प्लस सेवन इज इक्वल्स टू 9. यस. नाउ अगेन प्लस सेवन है स्टूडेंट, वहां पे माइनस था तो हमने एड लिया. यहाँ पे ऑपरेशन ऑलरेडी एड है, प्लस किया हुआ है, हमें इसको रिमूव करना है बिकॉज हमें एम फाइंड करना है, वेरिएबल एम है. तो उसके जो कनेक्टेड है पहले वो टर्म्स रिमूव करेंगे. तो प्लस सेवन को रिमूव करने के लिए माइनस सेवन चाहिए. माइनस मीन सब्सट्रैक्टिंग. तो सब्सट्रैक्टिंग व्हाट? सेवन फ्रॉम बोथ साइड्स. तो व्हाट वी गेट स्टूडेंट? देयरफॉर 2m प्लस 7 एज इट इज, हम क्या करेंगे? माइनस 7. सिमिलरली 9 माइनस 7, यहां भी माइनस 7, यहां भी. तो दिस प्लस 7 माइनस 7 कैंसल. व्हाट वी गेट? 2m इज इक्वल टू 9 माइनस 7 2.
अगेन वी डोंट वॉन्ट टू, सो टू और एम में मल्टीप्लीकेशन है, उसका रिवर्स डिविजन. तो डिवाइडिंग जो भी इससे कनेक्टेड रहेगा, वहां पे पी से कनेक्टेड 17 था, 17 से डिवाइड किया, यहाँ पे एम से कनेक्टेड 2 है, तो डिवाइडिंग बाय 2 ऑन बोथ साइड्स. देयरफॉर व्हाट वी गेट स्टूडेंट, 2m डिवाइडेड बाय 2, हियर 2 अपॉन 2, 2 1 जा 2 1 जा 2 1 जा 2 1 जा, देयरफॉर m इक्वल टू, सी 1 अपॉन 1 मींस ओनली 1, सो हियर द वैल्यू ऑफ 1 m इज 1. आप चाहे इफ यू वांट यू कैन चेक द स्टूडेंट, आप चेक कर सकते हो, सी m कितना आया है 1, यहां पे पुट कर दो 1, तो 2 1 जा 2 2 प्लस 7 9, तो आपका आंसर करेक्ट है. इसी में ले रहे हुए आपका p कितना आया है 3, तो यहाँ पे 3 डालेंगे, 17 3 जा 51 51 माइनस 2 49, इज दैट क्लियर. तो इन दिस वे आप चेक भी कर सकते हो इन दिस वे कि किस तरह से हमारा आंसर राइट है या रॉन्ग, इज दैट क्लियर. और बहुत ही सिंपल है, जो भी ऑपरेशन रहेगा उसका अपोजिट ऑपरेशन लेके रिमूव करना है, इज दैट क्लियर. Now, move to see student. Pause the video, watch it one more time if you want. अगर कोई difficulty है, कोई समझ में नहीं आया कोई step, watch one more time, then pause the video and write down in your book by yourself. खुद से कोशिश करो, don't copy as it is from the board. Board से copy मत करो student, क्योंकि it is of no use, कुछ use नहीं है. It is for your understanding. आपको समझने के लिए आप you can watch the video. लेकिन आप जब सॉल्व करोगे, सॉल्व बाय यूर सेल्फ. यू फाइंड एनी डिफिकल्टी, देन अगेन यू कैन वॉच इन द वीडियो. आप वीडियो में और एक बार देख लो, देन अगेन पॉज एंड सॉल्व. ओके, नाउ मूव टू क्वेश्चन 3. इन दैट क्वेश्चन नंबर 2 फर्स्ट सेकंड डन, नाउ मूव टू 3.